मुकेश जी आपका माल में कॉल आया है, कृपया के फोन को रिसीव कीजिए। मुकेश जी आपका माल में बहुत देर से ही कॉल आया है, कृपया के फोन को रिसीव कीजिए। मुकेश जी आप कहाँ पर? आपका माल में बहुत देर से ही रिंग बज रहा है, कृपया के फोन को रिसीव कीजिए और बातें कीजिए। मुकेश जी आप कहाँ पर हैं? आपका जानू का कॉल बहुत देर से ही बज रहा है, जानू से बातें कीजिए।